हेलो दोस्तों। आज बात करते हैं जेडेक्स ड्राई सिरप के बारे में। ये सिरप खास तौर पर सूखी खांसी यानी ड्राई कफ के लिए बनाया गया है, जिसमें बलगम नहीं आता। इसका मुख्य काम है गले की खराश को तुरंत शांत करना और खांसी में क्विक रिलीफ देना। इसमें सूथिंग और कूलिंग इफेक्ट मिलता है, जो गले को ठंडक पहुंचाता है, और इसका मिक्स फ्रूट फ्लेवर इसे पीने में भी आसान बनाता है। ध्यान रखें, सही खुराक के लिए हमेशा डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह जरूर लें। ऐसी ही हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो और शेयर करना न भूलें।